हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल एसी टेक। आज की वीडियो का टॉपिक है कि हम कैसे अपने इंस्टाग्राम पे रिपोर्ट प्रॉब्लम कर सकते हैं। कोई भी आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है तो आप उसे कैसे रिपोर्ट कर सकते हो। तो उसको करने के लिए सबसे पहले आपको अपना इंस्टाग्राम ओपन करना होगा। उसके बाद आपको अपनी मेन प्रोफाइल पर आना होगा। जैसे कि आप देख सकते हो टॉप साइड पर राइट हैंड साइड पर 3 लाइन्स दिख रही है। आपको सिंपली उस पर टैप करना है। फिर आपको फर्स्ट ऑप्शन सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर टैप करना है। फिर आपको नीचे स्क्रॉल कर एकदम नीचे की तरफ आ जाना है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं हेल्प का ऑप्शन शो हो रहा है, आपको सिंपली उस पर टैप करना है। फिर यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा रिपोर्ट अ प्रॉब्लम, आपको सिंपली उस पर टैप करना है। इसमें आपको ऑप्शन मिलेंगे कि आप अपने फ़ोन को शेक करोगे तब जो भी आपको कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट होगी तो आप अपने फ़ोन को शेक करोगे तो वो प्रॉब्लम आपकी नोटिस चली जाएगी इंस्टाग्राम के पास। और दूसरी चीज़ है कि आप उसको सीधे आप ये कर सकते हो, जैसे यहाँ पे है ना शेक, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है रिपोर्ट प्रॉब्लम विदाउट शेकिंग। तो आप सिंपली इसको ऑफ करके और ये जो फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है रिपोर्ट अबाउट अब्यूज़ एंड स्कैम, तो आपको सिंपली उस पर टैप करना होगा। फिर आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी आपको इन स्टेप्स को फॉलो करके अपनी प्रॉब्लम इंस्टाग्राम को बता देनी है। सो आई विश आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपको आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल गया होगा।